गाड़ी में आवाज़ आ रही थी इस चीज़ की, गड़गड़ की आवाज़ आ रही थी, गुड़ गुड़ की ना। ऐसे लग रहा था कि सस्पेंशन पूरी ख़राब है, पर सस्पेंशन ख़राब नहीं थी इसकी में, ये इसमें प्रॉब्लम थी। ये देख क्या जुगाड़ है ये पता तेरे को? नहीं पता, मेरे को पता है। बस रिडक्शन गियर बोलते हैं इसको। ये कैसे मिटाओगे आप आवाज़? मिट गई आवाज़, ये ग्रीस लगा रहे हैं। ये उसका क्या इलाज किया? इलाज कंपनी वाले तो ये कहते हैं ये नया डलवाना पड़ेगा, नया डलवाना पड़ेगा, पर 12,000 का कह रहे हैं। हाँ, पर हम इसका रिपेयर कर दिया अब हमने इसको ना। ठीक है जी। इसमें एक वार्सल आती है 50 रुपये की, वो वार्सल रख दी है, और 250 रुपये की ग्रीस आती है, स्पेशल ग्रीस। अब ये लगा दी है। क्या बिल आ रहा है? अब ये ओरिजिनल ग्रीस लगा है। ये बता किस तरह जुगाड़ है? जो उसमें भी होती है तुम्हारी मोटर में, वाइपर वाली मोटर नहीं है? हाँ, उसमें भी सेम ऐसी होती है। फिर स्टेयरिंग मोटर ही तो है एक। हाँ, वो तो कह रहा हूँ मैं, उसमें मोटर में ऐसी तो होती है, मोटर है एक, और अंदर एक वो होती है गरारी सी होती है, गरारी में घूमती है वो। हाँ, फिर इसके अंदर भी गुरा रही है ना, ये वो प्लास्टिक गरारी होती है, चल रही है ना। ये हमने लगा दिया इसके अंदर एक, इस पे भी और ग्रीस लगा दी। आवाज़ हट जाएगी भैया। कंपनी वाले ये कह रहे हैं भी ये नया डलवाना पड़ेगा। नया डलेगा 12,000 रुपये का, हाँ, रिपेयर नहीं होएगा कह रहे। तो ये कहाँ, जैसे किसी बंदे को प्रॉब्लम आए तो कहाँ का एड्रेस दोगे आप? मनी माजरा टिंको ऑटोमोबाइल मोटर मार्केट, मनी माजरा टिंको ऑटोमोबाइल। ठीक है। गूगल पे सर्च करो, लोकेशन भी आएगी हमारी, नाम भी आएगा, काम भी आएगा। मनी माजरा चंडीगढ़। कोई भी गाड़ी का कुछ भी काम हो, सारे काम होते हैं। नहीं, मेरे को किसी ने भेजा है जो मैंने कहा यार देखते हैं। बाप हो गया इसका सोल्यूशन। शेयर कर दो और कमेंट में बताओ कि ये कहाँ पर हुआ है। मेरे को तो गाइस नहीं पता, प्लीज आप वीडियो को शेयर करो और कमेंट में बताओ। फिर भी लगा दो इसके लिए। कुणाल भैया बस ना ना, बस क्यों, तेरा बिल आ रहा है क्या? इतना महंगा फोन दे रखा है हम कुणाल तेरे को मैंने, बस नहीं होती हमारे आगे। कर ले तू भी हो छोटू जे कुछ काम। छुटकू चलो गई इसकी डिग्गी यहाँ से बोलती है। हेलो यार, तुम ये पकड़ो फोन। ये अपने टिंकू भाई साहब है, जो मैं गाड़ी लेके आया था उसमें ये आवाज़ आ रही थी। कंपनी वाले कहते अभी 12,000 में नया डलेगा ये सिस्टम, तब जाके आवाज़ हटेगी। हाँ जब हटेगी। अब वो हटेगी नहीं हटेगी, लेकिन जेब की आवाज़ हट जाती। हाँ, तो टिंकू भैया ने हमें कहा भी मैं करूँगा इसका इलाज, और उन्होंने कर दी है। हाँ। फिटिंग बाकी है इनकी भाई। हाँ, फिटिंग कर रहे हैं अब बढ़िया करके। ये अपने भाई है जो मनी माजरा चंडीगढ़ में।